بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها او كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم ناظرین، آج ہم سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر گزار ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ دینی باتیں ناظرین تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائی. پھر ہم سعیدی چینل کے ذمہ داروں اور ممبران کے بھی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہم کو آپ حضرات تک کچھ دینی باتیں پہنچانے کے لیے موقع عنایت کیا. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس چینل کو خوب خوب فیض کا ذریعہ بنائے، خصوصاً ہمارے جوانوں کے لیے ہدایت کا، صحیح راستے پر چلنے کا ذریعہ بنائے. آج چونکہ نصف شعبان ہے، جس کو ہم اپنے عرف میں عموماً شب برات کہہ دیتے ہیں. برات کے معنی عربی میں چھٹکارے کے ہیں، نجات کے ہیں. چونکہ اس رات میں کافی تعداد میں اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کے لیے جہنم سے برات کا فیصلہ فرماتے ہیں، جہنم سے چھٹکارے کا فیصلہ فرماتے ہیں، اس لیے ہمارے درمیان یہ رات شب برات سے مشہور ہو گئی. یہ وہ قیمتی رات ہے جس رات میں ہم عبادت کر کے، دعا کر کے اللہ تبارک و تعالی سے ہم سب اپنے لیے بھی، اپنے عزیز و اقارب کے لیے بھی، اہل ایمان کے لیے، تمام متعلقین کے لیے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کریں کہ اس رات اللہ ہم سب کے لیے، ہمارے تمام متعلقین کے لیے جہنم سے برات کا، چھٹکارے کا فیصلہ فرما دے. یہ حقیقت ہے کہ ہم سب اپنے گناہوں کی وجہ سے یقیناً جہنم کے مستحق ہو چکے ہیں، لیکن وہ ذات بہت کریم ہے، غفور ہے، رحیم ہے، جس کی مغفرت کی، جس کے فضل و کرم کی، جس کے رحم کی کوئی انتہا نہیں ہے. یقیناً اس سے مانگنے والا محروم نہیں رہتا. آج کی رات میں دعا کرنا اور مانگنا بھی ایک بڑی عبادت ہے جس کا ہم سب کو اہتمام کرنا ہے. بعض روایتوں سے ثابت ہے کہ اس رات میں اللہ تبارک و تعالی قبیلہ بنی کلب کی بکریوں کے تعداد کے مقدار جہنم سے خلاصی کا فیصلہ فرماتے ہیں. قبیلہ بنی کلب میں بکریوں کے پالنے کا خوب رواج تھا، ان کے وہاں خوب بکریاں ہوتی تھی. یہ تشبیہ کثرت کے اندر ہے، زیادتی کے اندر ہے. آج کی رات نہایت قیمتی رات ہے. کہا جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے زمین پر بسنے والے ایمان والوں کے لیے دو عید مقرر کی، دو خوشی کا دن مقرر کیا. ایک کو ہم عید الفطر کہتے ہیں اور دوسرے کو عید الاضحیٰ کہتے ہیں. اہل زمین کے لیے، اہل ارض کے لیے یہ دو خوشی کے دن ہیں، دو تہوار ہیں. یوں تو ہم بہت سارے تہوار اپنی طرف سے گڑھ لیتے ہیں. ہم نے محرم کو بھی، عاشورہ کو بھی ایک تہوار بنا لیا، جو غلط ہے. ہم نے عید میلاد النبی ایک تہوار بنا لیا. نہ جانے ہمارے یہاں کتنے ایسے تہوار ہیں، لیکن سکہ وہی چلے گا، نوٹ وہی چلیں گے جس پر سرکاری مہر لگی ہوئی ہو. عید اور خوشی کا وہی دن اصل ہوگا جس پر اللہ کی جانب سے
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से इजाज़त हो, मुहर लगी हुई हो। अहले ज़मीन के लिए दो खुशी के दिन हैं, ईदुल फितर और ईदुल अज़हा। अल्लाह तबारक व ताला ने आसमान के फरिश्तों के लिए दो ईद और ख़ुशी मुकर्रर की है, एक है शब बरात और दूसरी है शब कद्र। ये दो खुशी की रातें हैं फरिश्तों के लिए। ज़मीन वालों के लिए दो खुशी के दिन मुकर्रर किए तो आसमान के फरिश्तों के लिए दो खुशी की रातें मुकर्रर की। दो ईद अल्लाह तबारक व ताला ने उन हजरात के लिए मलाइका के लिए मुकर्रर की। मलाइका मासूम हैं, गुनाहों से गुनाह उनसे नहीं होते। ये खुशी की बात है कि जो ईद और ख़ुशी अल्लाह ने फरिश्तों के लिए मुकर्रर की, आज हम उस खुशी के दिन में और ख़ुशी की रात में अगर कुछ कर लेते हैं और अपने वक्त को सही इस्तेमाल कर लेते हैं, अल्लाह ताला हम सब को उन मासूम बंदों में भी शामिल फरमाएंगे और हम सब की आइंदा की ज़िंदगी गुनाहों से बचाकर जन्नतियों में शामिल फरमा लेंगे। ये एक बड़ा इनाम होगा हम सब के लिए अल्लाह की जानिब से, और हमारी ये बड़ी सआदतमंदी होगी, बड़ी खुशनसीबी होगी अगर आज हमने इस रात को और कल के दिन को कीमती बनाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस रात के ताल्लुक से और दिन के ताल्लुक से बहुत सारी रिवायतें साबित हैं। गर्चे मुहद्दिसीन ने उन हदीसों पर कलाम किया है, ज़ौफ़ का हुक्म लगाया है, लेकिन बहरहाल ज़ईफ़ हदीसों से अहकाम का इस्तेहबाब साबित हो जाता है। आज की रात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुसूसन जाग कर इबादत करने का हुक्म दिया। जाग कर इबादत करने का, महज जागना कोई इबादत नहीं। आज हमारे माशरे में एक बड़ी गलत फहमी फैली हुई है कि जागने को लोगों ने इबादत समझ लिया। लोग चौक चौराहों पर भी जाग रहे हैं, होटलबाजी करते हुए भी जाग रहे हैं, चाय नोशी करते हुए भी जाग रहे हैं और फजूल बातों में अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं, खेल कूद कर भी जाग रहे हैं, वो कोई इबादत नहीं है। बल्कि अपने आप को आमाल में मशगूल रखना, ख्वाह रमज़ान की रात हो, शब कद्र हो या शब बरात हो, आमाल में मशगूल करना इबादत है। रात में इबादत का हुक्म दिया, दिन में रोज़े का हुक्म दिया। ओमो लैलहा वसोमो नहारहा, इस रात में अल्लाह तबारक व ताला आसमान दुनिया पर उतर जाते हैं। नुज़ूल की क्या शक्ल है, उसकी कैफियत अल्लाह ही जानते हैं। या अल्लाह की खुसूसी तजल्ली समाए दुनिया की तरफ आती है, या ये किनाया हो कि अल्लाह बंदों से बेहद करीब हो जाते हैं। बहरहाल इस रात में अल्लाह आसमान दुनिया पर उतर कर निदा लगाई जाती है, अला मि मुस्तरज़िकीन, है कोई रिस्क मांगने वाला मैं उसको रिस्क दूँ, है कोई शिफा मांगने वाला मैं उसे शिफा दूँ, है कोई मुबतला शख्स जो बीमारी में मुबतला हो, तंग दस्ती में मुबतला हो, किसी तरह की परेशानी में मुबतला हो, वो मांगे मुझसे, वो आफी मैं उसे आफियत दूँ। ये मांगने की रात है। हर चीज़ हम आज अल्लाह से मांगे, ये बाज़ रिवायतों से साबित होता है कि ये फैसले की भी रात है कि आज बहुत सारी चीज़ें तय की जाती है और उसका निफाज शब कद्र से होता है। इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन, इस आयत की तफसीर करते हुए बाज़ मुफस्सिरीन ने फरमाया इस आयत का ताल्लुक शब बरात से है कि फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, हम अम्र महकम का, हर हिकमत वाले अम्र का इस रात में फ़ैसला किया जाता है। बड़ी कीमती रात है, इसको हम लहव लईब में न गुजारें। दिन में रोज़े का एहतमाम करें। इस रात में कहा जाता है सबकी मगफरत हो जाती है सिवाय छः गुनहगारों के, कि छः गुनहगारों की शब में मगफरत नहीं होती, जिसमें एक मुशरिक है, दूसरा वालिदैन का नाफरमान है, तीसरा शराबी है, चौथा आदि जानी है, पाँचवा चुगलखोर है, और छठा क़त रहमी करने वाला जो अपने रिश्तेदारों के साथ बुरा बर्ताव रखता है, चुगलखोरी करता फिरता है, वालिदैन की नाफरमानी करता है, शराब के नशे में धुन रहता है, मस्त फिरता है और जिना का आदि बना हुआ है। वालिदैन की नाफरमानी हो, शिर्क हो, ये सारे गुनाह बड़े हैं, ऐसे गुनहगारों की इस रात में मगफरत नहीं होती। लेकिन ये जान लें, हर गुनाह का इलाज तौबा है। अगर आज हमने इस रात में रो धो लिया और सच्ची पक्की तौबा कर ली, यकीनन अल्लाह को मनाना आसान है।
अल्लाह ने कैसे कैसे मुजरिमों को माफ़ कर दिया, 100 जान के कातिलों को माफ़ कर दिया। तो आज यकीनन हम तौबा अगर करें कि आइंदा हम इन गुनाहों की तरफ नहीं जाएंगे जिन गुनाहों में मुमतला थे, ज़रूर हमारे लिए भी बरात होगी और हमारे लिए भी नजात का फ़ैसला होगा और हमारी बख्शिश इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह की जानिब से यकीनी है। लेकिन इस रात में चंद खुराफात लोग करते हैं जिससे बचना इज्तमाई तौर पर अगर ना हो तो बेहतर है, इनफरादी तौर पर लोग जहाँ तक हो इबादत करें, फिर पूरी रात जागना नहीं। अगर हिम्मत नहीं है चंद घंटे भी अगर हमने गुजार लिए इबादत में, बड़ी अच्छी बात है। दूसरे कब्रिस्तान जाने में लोग इसमें इल्तिज़ाम करते हैं इस रात में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ खूब कब्रों की ज्यारत करने वाले, लेकिन आज की शब में खुफिया तौर पर गए कि बीवी माँ उम्मुल मोमिनीन हम सब की माँ हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को भी खबर नहीं हुई, इतने खुफिया तौर पर गए। इसलिए इज्तमाई तौर पर कब्रस्तान जाने का मिजाज न बनाया जाए, एक बिदअत हो जाएगी और बिदअत इसी तरह पैदा होती है। इसलिए कब्रस्तान जाना हो तो खुफिया तौर पर इनफरादी तौर पर जाएँ, लेकिन इसका इल्तज़ाम न करें और इज्तिमा ना हो। इन बिदअत और खुराफात से ज़रूर अपने आप को बचाएँ। अल्लाह तबारक व तआला इस रात की कदर नसीब फरमाए, अगले दिन की रोज़े की भी अल्लाह तौफीक नसीब फरमाए। उमूमन लोग दो रोज़े बोलते हैं, लेकिन मुहर्रम के दो रोज़े हैं, आशूरे के दो रोज़े, यहाँ एक ही रोज़ा रखना है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को तौफीक अमल नसीब फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम व अला आलिही व असहाबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।